वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? सो आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये ब्यूटीफुल सा पिंक पर्पल लुक। बहुत इजी है इस लुक को क्रिएट करना गाइस, एंड बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है ये लुक। सो अगर आप देखना चाहते हैं मैंने इस लुक को कैसे क्रिएट किया है, देन प्लीज़ कीप ऑन वॉचिंग। तो मैंने यह मूवी की 35B कलर बर्स्ट पैलेट यूज़ की है, एंड इस पैलेट से मैंने सबसे पहले लाइट पर्पलिश कलर यूज़ किया है। एक फ्लफी ब्रश में उसे लिया है एंड यहाँ पे मैं उसे क्रीज पे अप्लाई कर रही हूँ। अब नेक्स्ट मैंने पैलेट से डार्क पिंक शेड पिक किया है एंड उसे मैं अप्लाई कर रही हूँ जहाँ पर मैंने पर्पल शेड अप्लाई किया था उसी के बिल्कुल साथ में। दोनों कलर जब मिक्स होते हैं बहुत ही अच्छा सा ब्लेंड निकल के आता है, एंड ट्रस्ट मी गाइज मुझे यह लुक पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आया है। जैसे आप देख रहे हैं ब्रश को आप धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में घुमाते रहिए और ब्लेंडिंग करते रहिए। अब नेक्स्ट मैंने यहाँ पे डार्क पर्पल शेड पिक किया है एंड इसे मैं अप्लाई कर रही हूँ क्रीज में अगेन, जहाँ पर मैंने पिछले दो आई शेडोज को प्लेस किया था। लेकिन इसको मैं ऊपर तक नहीं लेके जा रही हूँ, इसको मैं सिर्फ क्रीज में अप्लाई कर रही हूँ और क्रीज में ही ब्लेंड करना है। दो पिंक शेड और जो पर्पल शेड था उसको मैंने क्रीज के ऊपर भी ब्लेंड किया था, लेकिन इसको हम सिर्फ क्रीज में अप्लाई कर रहे हैं और क्रीज तक ही ब्लेंड कर रहे हैं ताकि वो ब्लेंडेड लुक लगे। यहाँ पे मैंने एक क्लीन फ्लफी ब्रश लिया है और तीनों आई शेडोज को मैं ब्लेंड कर रही हूँ अच्छे से ताकि एकदम ब्लेंडिंग अच्छी हो जाए और कुछ भी यू नो आउट ऑफ फोकस ना लगे, यानी कुछ भी वहाँ पे एकदम हार्श लाइंस जैसा कुछ ना लगे। उसके बाद मैं यहाँ पे कंसीलर लिया है, तो ये मैंने वेट एंड वाइल्ड का कंसीलर लिया है और उससे मैंने यहाँ पे क्रीज ड्रॉ कर ली है। क्रीज मैं पूरी बना रही हूँ और आईलिड के ऊपर मैंने पूरा अच्छे से यहाँ पे कंसीलर लगा लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लूज पाउडर यूज किया है क्रीज को अच्छे से सेट करने के लिए। उसके बाद मैंने अगेन पर्पल लाइट पर्पल शेड लिया है और उसे मैं आउटर कॉर्नर पे लगा रही हूँ वी शेप बना के, क्योंकि मुझे जो मैंने कट क्रीज ड्रॉ की है वो पूरी कवर नहीं करनी है, सिर्फ आउटर कॉर्नर पे मैं वी शेप बना के उसको कवर कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने डार्क पर्पल शेड लिया है अगेन, एंड इसे भी मैं अपने आउटर कॉर्नर पर ही अप्लाई कर रही हूँ। सो जैसे आप देख सकते हैं आउटर कॉर्नर पे यहाँ पे वी बनता जा रहा है और एक बहुत ही अच्छा सा स्मोकी लुक भी निकल के आ रहा है। अब नेक्स्ट मैंने पैलेट से लाइट पिंक ग्लिटरी शेड लिया है एंड इसे मैंने अप्लाई कर दिया है इनर कॉर्नर्स पे, यानी जहाँ पर हमने कट क्रीज ड्रॉ की थी वहाँ पे मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ विद द हेल्प ऑफ फ्लैट ब्रश। आप चाहे तो फिंगर भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो कलर का चॉइस है वो आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपको हमेशा जो चूज़ करने हैं कलर्स वो लाइट टू मीडियम करने हैं, एकदम से डार्क कलर पर जंप नहीं करना है। अगेन मैंने यहाँ पे पर्पल कलर लिया है, इसे मैं आउटर कॉर्नर पर थोड़ा और इंटेंसीफाई कर रही हूँ थोड़ा सा और स्मोकी इफेक्ट लाने के लिए। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे जेल आईलाइनर यूज की है एज अ काजल, सो मैंने मेबलिन की जेल आईलाइनर यूज की है एंड उसे मैं अपने वाटरलाइन पे तो लगा ही रही हूँ, साथ ही साथ मैं अपनी वाटरलाइन की थोड़ा सा नीचे भी लगा रही हूँ ताकि उसको मैं अच्छे से ब्लेंडिंग कर सकूँ। और जब आप जेल काजल लगाते हो या जेल आईलाइनर लगाते हो ना, वो ब्लेंडिंग लुक होने के बाद उसका इफेक्ट बहुत अच्छा आता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक फ्लफी ब्रश लिया है एंड मैं उसको ब्लेंड कर रही हूँ अच्छे से, और इसको अच्छे से इनर कॉर्नर तक ब्लेंड करने के बाद मैंने यहाँ पे पर्पल शेड पिक किया है एंड उसको मैं अगेन वहां पे ब्लेंड कर रही हूँ ब्लैक के साथ। So
सिल्वर शेड पिक किया है एंड उसे मैं प्रेस कर रही हूँ इनर कॉर्नर पे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे मेबलिन का कोलोसल मस्कारा लिया है और मैं आई लैशेज को अच्छे से कोट कर रही हूँ। मैं फेक आई लैशेज लगा लूंगी इसके बाद। एंड दिस इज द फाइनल लुक गाइज। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लुक कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है, कितना ज्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। मुझे पर्सनली ये लुक थोड़ा ज्यादा पसंद आया है। सो यस गाइज, बहुत सिंपल तरीके से आप इस लुक को क्रिएट कर सकते हो, बहुत ईजी है। सो वीडियो कैसी लगी प्लीज मुझे जरूर से कॉमेंट करके बताइएगा। एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा। सो चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड स्टे ब्लेस्ड। बाय गाइज।